दोस्तों, खांसी एक ऐसी समस्या है जो सभी मौसमों में सभी उम्र के लोगों को हो सकती है। यूं तो खांसी होने के कई कारण हो सकते हैं, पर आम तौर पर होने वाली खांसी साधारण ही होती है, जो सांस की नली, गले या फेफड़ों में होने वाले इन्फेक्शन या संक्रमण की वजह से होती है। वास्तव में खांसी को शरीर का एक सुरक्षा तंत्र कहा जाता है। खांसी का होना सांस की नली में धूल, धुएं, बलगम आदि से होने वाली परेशानी को साफ करने का शरीर का एक अपना तरीका है। तो आज हम आपको इसके लिए कुछ घरेलू उपचार और उन्हें उपयोग करने का तरीका बताएंगे, जिससे आप खांसी की समस्या से राहत पा सकते हैं। पहला, अदरक और गुड़। आधा चम्मच अदरक का रस लीजिए, इसमें थोड़ा गुड़ मिलाकर चाट लीजिए। इसे दिन में 3 बार सुबह, दोपहर और रात को खाना खाने के बाद ले सकते हैं। इससे खांसी में आराम मिलता है और बलगम और कफ साफ हो जाता है। दूसरा, हल्दी और अजवाइन। आधा गिलास पानी में 1 चम्मच हल्दी और 1 चम्मच अजवाइन डालकर उबालें। जब पानी आधा रह जाए तो इसे ठंडा होने दें। ठंडा होने के बाद इसमें 3 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 3 बार खाना खाने के बाद 2 चम्मच लें। इससे बलगम, जकड़न और खांसी में आराम मिलेगा। तीसरा, काली मिर्च और शहद। 3 काली मिर्च कूटकर या 2 चुटकी काली मिर्च का पाउडर आधा चम्मच शहद में मिलाकर चाटने से खांसी में आराम मिलता है। यह बदलते मौसम में भी काफ़ी फायदेमंद है। इससे सर्दी, जुकाम, गले की सूजन और संक्रमण में भी लाभ मिलता है। चौथा, श्यामा तुलसी या काली तुलसी के 8 से 10 पत्तों के रस में शहद मिलाकर चाटने से खांसी में बहुत आराम मिलता है। पाँचवा, 1 चम्मच शहद में 1 ग्राम तिरकुटू चूर्ण मिलाकर चाटने से सर्दी, जुकाम, खांसी, सांस फूलना, दमा जैसी समस्याओं में राहत मिलती है। दोस्तों, आशा करता हूँ दी गई जानकारी से आपको ज़रूर लाभ होगा। आपका जीवन सुखमय और निरोगी बना रहे। धन्यवाद।